भाई ये क्या हो गया? अरे सर क्या हो गया सर? अरे सर आप चाबी ऐसे क्यों निकाल रहे हो? अरे सर आप ऐसे चाबी नहीं निकाल सकते सर। दिखा देगा, मैं चाबी निकालेगा नहीं, क्यों नहीं निकालेगा? आराम से सर। अरे 1000 सीसी में इतना ही आता है आवाज सर। ये गाड़ी के दिख रहा। अरे सर गलत है ना सर, आपने ऐसा मेरे को रोक लिया, वो थोड़ी ऐसा रोका जाता है सर। लेकिन ये देखो लाइसेंस साइलेंसर का जो फायरिंग है ना, ये फायरिंग अपने को नहीं चलता है सर। 1000 सीसी बाइक है इसीलिए आवाज आ रही है। निकाल के मैं जमा करेगा, फाइन भरना पड़ेगा। हो सकता है सर, मेरे को पता है कानून कैसे है, चालान वालान कट के हो सकता है, लेकिन आप सर जबरदस्ती मेरे को कोर्ट भेज रहे हैं सर। तो कोर्ट में जाके आओ। तो ठीक है सर, फिर अगर कोर्ट ही जाना है तो मैं कोर्ट से ही जाके छुड़ा के दिखाता हूँ आपको गाड़ी। थोड़ा उधर जाके